तो मेरे पीछे पड़े होते कुछ बंदे, कुछ नहीं बहुत ज़्यादा बंदे, और हम जा रहे होते अपने टीममेट के पास। वो क्या है ना, हम अकेले क्यों मरे, मेरा टीममेट भी साथ मरेगा और एक विकेट यहाँ पे गिर भी चुका है। अब तुम देखो क्या होगा। अबे अबे एक को नॉक किया भाई, कोई मारो उसको, कोई तो मारो, अबे मारो नूब लोग मारो, कहाँ हो, अबे नूब मारो, अबे नूब कहीं के। आ जाए एक नंबर तो पूरा, अबे इधर है, अबे बचाने आया था, अबे इधर है, हेलो आओ इधर आओ, एक नंबर नूब कहीं के, आ जा बॉट कहीं। चलो अब आप एक बोर्ड का पेटी देख लिए, अब दूसरे बोर्ड का पेटी देखो, मतलब कि मेरा टीममेट जो कि हमसे भी ज़्यादा बोट है, और इसका पेटी हम आपको 2x स्पीड में दिखाएंगे क्योंकि ये सब काम बहुत ज़्यादा धीरे करता है, और इसका पेटी बहुत ज़्यादा जल्दी बनता है, और ये बहुत ज़्यादा बोट भी है, वो तो खैर आपको पता ही है।